दोस्तों, आज की इस शॉर्ट सी वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि घर बैठे बिना किसी मैकेनिक के आप अपने एसी की सफाई कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले एसी का प्लग निकल दो, सेफ्टी फर्स्ट। फिर एसी के फ्रंट कवर को हल्का सा खोल लो। फिल्टर को बाहर निकाल के पानी से वॉश करो। अगर धूप है तो ड्राई होने दो। अगर आपके पास ब्लोअर है तो उससे थोड़ा हवा दे सकते हैं। बस फिल्टर लगाओ, कवर बैंड करो और प्लग जला दो।